दशहरार खुशीर माहौल को एथर वर्षा भिजाई दे पारे। भुवनेश्वर पाणीपाग विज्ञान केन्द्र अनुसार सेप्टेम्बर 25 और 26 तारीख में बंगोपसागर रे नुआ लघुचाप सृष्टि हेबार संभावना रही। पाणीपाग अनुकूल थिबारु एहा घनीभूत होई मध्यम ठारू भारी वर्षा होई पारे। 26 रु 28 अर्थात षष्ठी रु अष्टमी पर्यंत सारा राज्य रे वर्षा हेबार सूचना मिली। विशेषकर दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। आसंता 29 रे लघुचाप पश्चिम ओडिशा दे छत्तीसगढ़ और नागपुर दिगकु जिवो, जहा फल किछि अंचल रे वर्षा हेबो। एहा परे 30 तारीख परे पागरे परिवर्तन आसिबो बोली सूचना मिली। बलांगीर, टिटलागढ़, सुवर्णपुर, बरगढ़, नुआपड़ा, भवानीपाटना और तालचेर रे वर्षार अधिक संभावना रही। आसंता 4 दिन पर्यंत सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, कटक, पुरी समेत अन्य जिले में वज्रपात सह बिजुली घड़घड़ी और घंटा प्रति 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट, odianewsdotlive। अधिक जानिबा पई आम चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने को आदौ भूलु नाही। सतेज खबर, सठिक खबर आमे देखाइबो खबर पछर खबर।